So, you know, this format you have drawn, right? What are the heads you remember? For teetotalers, come on. Again, you have the 40 kilos, GM, amount, and DR and CR on top. Every account, the format remains same. Now, what was ledger? Ledger was nothing but the book of prime entry or secondary entry. Ledger was the book of secondary entry, right? Ledger was the book of secondary entry. Secondary entry means what? After recording in journal, you have to copy the transactions in ledger. Post the transactions in ledger. Barabar hai? That's why it is called the book of secondary entry. Also, another name for ledger is book of principal entry. Kya bolte hai isko? Principal entry. Principal matlab college ka principal, school ka principal, wo wala principal. PRINCIPAL. Important. Principal means important. So, out of journal and ledger, which is more important book of account? So, it is ledger. It is ledger. Because journals ho kya hai? Two debits and credits karke, date wise sub entries record karke dikha deta hai. Lekin business mein khali recording karne se kaam chal jata hai kya? Sirf records karke rakh loge to chal jata hai kya? To usko study bhi karna padta. स्टडी करना इज मोर इम्पोर्टेंट देन रिकॉर्डिंग. आर यू गेटिंग दिस? तो एनालिसिस पार्ट जो होता है, जो हमें सेंस बनाना है डेटा का, दैट इज पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ लेजर. जर्नल से तो डेट वाइज सब एंट्रीज दिख जाएंगे, लेकिन अगर मुझे एनालाइज करना है कि मुझे जानना है कि हाउ मच मनी आई एम हैविंग इन माई बिजनेस, हाउ मच एसेट आई एम हैविंग इन माई बिजनेस, हाउ मच फर्नीचर आई एम हैविंग, हाउ मच लाइबिलिटी आई एम हैविंग, सो दोज इन्फॉर्मेशन वुड बी ऑब्टेन्ड ओनली फ्रॉम विच बुक? लेजर. क्योंकि लेजर जो है, इट शोज एवरी अकाउंट इन डिटेल. ये तो बहुत छोटे से है, प्रैक्टिकली एक एक अकाउंट गोज टू 15-20 पेजेस. एक कैश अकाउंट 15 पेज का रहेगा, परचेज 15 पेज का रहेगा, विशाल अकाउंट 15 पेजेस का रहेगा. तो ऐसे एक एक अकाउंट 15-15, 20-20 पेजेस के बन जाते हैं एज पर द साइज ऑफ द बिजनेस. तो एक अकाउंट में क्या हो रहा है उसकी डिटेल जाननी है तो कहां से पता चलेगी अपने को? लेजर्स. जर्नल हमें इंडिविजुअल अकाउंट्स की डिटेल्स देता है कि नहीं देता है? नहीं देता है. आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस फैक्ट? सो लेजर इज मोर इम्पोर्टेंट बुक एज कम्पेयर टू जर्नल. दैट्स वाई इट इज कॉल्ड एज बुक ऑफ व्हाट? प्रिंसिपल एंट्री. प्राइम मतलब फर्स्ट एंट्री, दैट इज जर्नल. इंपॉर्टेंट मतलब प्रिंसिपल, दैट इज लेजर. इज दिस क्लियर? सेकेंडरी एंट्री इसलिए बोलते हैं क्योंकि सेकेंड इफेक्ट ऑफ द ट्रांजेक्शन गोज इन ledger. That is the book of secondary entry. Got it? And principal is ke liye because it is important. Now see the very first problem. Hume posting karne kaise hai wo samajhna hai. Bahut simple hai. Journal entries diya hua hai tumko. Barabar hai? You have the journal entries. First sum. All of you have it in front of you. Just share it. First sum if you check, you have been given entries in the books of Ajay. Very first date, 1-1-2010. So can I say the entries are for the month of January? Okay, 1-1-2010, what is your very first entry? Cash account debit to sales account. ये journal में किया, अभी यही entry ledger में post होती है. ऐसे हर एक entry ledger में post होती ही है. Okay, कौन से दो accounts हैं यहाँ पे? Cash and sales. तो इधर देखने का, cash account है हमारे पास और sales account भी है हमारे पास. Can you see this? Okay, इन दो account में post करना है. ठीक है, कैसे करने का ध्यान से देखना. कैश अकाउंट डेबिट टू सेल्स अकाउंट लिखा है, बराबर है? तो गो टू कैश अकाउंट फर्स्ट, डेबिट वाले में पहले जाना. तो कैश अकाउंट डेबिट, दिस इज द डेबिट साइड ऑफ एन अकाउंट, दिस इज द क्रेडिट साइड. सो कैश अकाउंट डेबिट, कैश अकाउंट डेबिट टू सेल्स अकाउंट, कैश अकाउंट डेबिट में लिखने का टू सेल्स अकाउंट 10,000 रुपीज अमाउंट में और डेट में लिखने का 1-1-2010. अभी कैश अकाउंट डेबिट हो गया, टू सेल्स लिख दिया हमने. तो कैश में टू सेल्स लिखने का मीनिंग कैश इज गेटिंग डेबिटेड. व्हाई? बिकॉज ऑफ सेल्स. दिस इज द रीजन, दिस इज द रीजन. सो कैश
account debit sign. This is the LHS. LHS is debit. Are you understanding? So cash debited. Why it got debited? Due to two sales. Abhi corresponding entry. We'll go in sales account on which side? Credit side. So on the credit side of sales account, what will you write? By cash account. By cash account. Debit ke liye 2 aur credit ke liye by likhne. This is 1-1-2010. Date is also same, amount is also same. Can you see this? Kyunki jitne se cash debit hua, utne se hi sales credit hua. Bas yehi hai. So cash is getting debited, why? Because of sales. Sales is getting credited, why? Because cash came in. Uska corresponding part yahan se dekhne ko mil jayega. Ye jo likha hai, ye reason hai, dusra account hai. Kyun ho raha hai ye? Because of cash. Cash aaya, goods, income create hui. Income kaise mili hai? Cash mein mili hai. Cash kyun aaya hai? Kyunki income generate hui. Are you getting this? Waise hi, every entry ki posting remains same. Dekho second one aur clear ho jayega. 5-1-2010, dikh raha? Purchase account debit to cash account. Tell me what are the two accounts? Purchase and cash. Purely mechanical, very simple. Dekho the answer. Purchase and cash. I think these two accounts here. Dekho the answer. Purchase account debit ho raha hai. To cash hai. So purchase account debit side. Purchase account debit side. What will you write? To cash account. How much? 6,000 rupees for amount. And 5-1-2010 for date. Is this clear? Purchase account debit side I have written to cash. So, cash account ke credit side. Cash is getting credited. What I write? By purchase account. By purchase account. Dekho, jo account head hai, usme same naam kabhi nahi dikhega. ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि कैश में बाय कैश दिख रहा है या कैश में टू कैश दिख रहा है, परचेज में टू परचेज या बाय परचेज. जो नाम है अकाउंट का उसके अंदर वो नाम कभी दिखने वाला नहीं है, क्योंकि वो इटसेल्फ डेबिट हो रहा है, वो इटसेल्फ क्रेडिट हो रहा है. सी अंडरस्टैंड, पहले एंट्री में क्या हुआ था? कैश गॉट डेबिटेड. क्यों डेबिट हुआ? इनकम जनरेट हुई. सेकेंड एंट्री में क्या हुआ? कैश गॉट क्रेडिटेड. Credited. Why it got credited? Because of purchase. Purchase किया, इसके लिए पैसा देना पड़ा. Getting this? Individual में बताता हूँ कैसे analyze करना, वो भी बहुत simple है. पहले posting सीख लो अच्छे से. पहले दो entry समझे कैसे किया मैंने. Third वाला बताओ कैसे करोगे. Purchase to Vishal. So what two accounts will catch? Purchase and Vishal, right? Purchase and Vishal. So what is the entry? Purchase to Vishal. So purchase account debit side, what you will write? To Vishal account, how much? 4,000 is the amount and date is 10-1-10. Barabar? Abhi, ye likh ke khatam nahi hota hai. Every entry has got how many effects? Two. Debit and credit. So purchase account debit side to Vishal. Vishal account, which side? Credit side. We credit hai to, two ka kya ho jayega? Buy. ये टू बाय प्रीफिक्स है, वे ऐसे ही रहने वाले, कोई चेंज नहीं होने वाला है. डेबिट है तो टू, क्रेडिट है तो बाय. ये डेबिट तो ये क्रेडिट, और विशाल क्रेडिट तो क्या डेबिट? परचेज है. तो इधर बाय परचेज अकाउंट कितना? 4,000, डेट इज 10-1-10. बोलो नेक्स्ट वन. विशाल अकाउंट डेबिट टू सेल्स कैसे करोगे? विशाल अकाउंट डेबिट टू सेल्स, विच अकाउंट? विशाल अकाउंट डेबिट साइड टू सेल्स अकाउंट. पहले हमेशा डेबिट में ही जाना, वरना सब गड़बड़ हो जाएगा. विशाल अकाउंट डेबिट साइड, व्हाट विल राइट? टू सेल्स अकाउंट. हाउ मच इट इज? 3,000 रुपीज. कैन यू सी दैट? डेट इज 15-1-10. मिला? देन विशाल अकाउंट डेबिट साइड वी रोट टू सेल्स. तो सेल्स अकाउंट में कौन से साइड पे लिखना है? क्रेडिट साइड पे लिखना है. By Vishal account. By Vishal account. How much? 3,000. 15-1-10. अभी बैठ रहा है दिमाग में? डेबिट क्रेडिट का पोस्टिंग समझ रहा है? That's purely mechanical. फिर उसका सेंस कैसे बनाना, वो भी मैं बता. Next one देखो. Vishal to cash. दिख रहा है? Vishal to cash. बताओ कैसे करो? Which two accounts?
Vishal and Dash. So Vishal account, debit side, you'll write what? Two cash account. How much? 5,000 rupees. Date is I think 21-2010. Vishal mein likh diya two cash. Ab batao Maitri what will do. Vishal mein two cash likha. Abhi kya karna? Vishal mein I have written two cash accounts. So now which account I should? Cash account. So you pay attention na? I'm telling. Dekho ito. Vishal account debit side it is two cash. So what is the other effect of this entry? Which account I will write? Cash account. So cash account pe jana hai, credit side pe jana hai, kya likhna hai? By Vishal account. By Vishal account. Kitna hai? 5,000. See, order of ledger is not important. Matlab, ye pehle cash banao, fir sales banao, fir Vishal banao, fir purchase banao. Koi bhi account kaise, kidhar bhi. लाइन बाय लाइन जाने की जरूरत नहीं है. कोई भी ऑर्डर में अकाउंट बनाओ चलेगा. बट व्हाट टू अकाउंट्स आर इन्वॉल्व उसका पोस्टिंग बराबर से कर. परचेज टू विशाल है तो परचेज और विशाल में ही होना चाहिए. विशाल टू सेल्स है तो विशाल और सेल्स में ही होना चाहिए. अकाउंट्स आगे पीछे बना दो चलेगा, ऊपर नीचे बना दो चलेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता. ठीक है, देखो नेक्स्ट. कैश टू विशाल, बोलो कैसे करोगे पोस्टिंग? कैश अकाउंट के डेबिट साइड व्हाट यू टू विशाल अकाउंट. कैश अकाउंट के डेबिट साइड पे टू विशाल. हाउ मच इट? 7,000 मिला. 25,110. अच्छा, कैश में आई रिटर्न टू विशाल. तो नाउ विच अकाउंट शुड आई गो टू? विशाल अकाउंट के किस साइड साइड? क्रेडिट साइड. व्हाट विल आई राइट? आई कैश अकाउंट. हाउ मच? 7,000. दैट्स इट. दैट्स योर पोस्टिंग. ओके, कंफर्टेबल? कर लो कॉपी, ध्यान से करना, अकाउंट देखना बराबर से. हो सके तो ट्राई करो, खुद से ही करने की ट्राई करो. यहाँ पे तुम्हारे पास ट्रांजैक्शंस तो दिए हुए हैं, खुद से ही ट्राई करो और बोर्ड से वेरीफाई कर लो, तो डबल चेकिंग हो जाएगी तुम्हारी. ट्राई टू डू इट ऑन योर ओन ओनली. सी इफ यू आर गेटिंग द एंट्रीज. क्वेश्चन देखो, खुद ट्राई करो, फिर बोर्ड से चेक करो. Yes, 2211 page. Thank you.
डेबिट के लिए टू, क्रेडिट के लिए वन। अकाउंट बना है कैश अकाउंट, कौन से बेसिस पे बना है? जो भी लेजर देखते हैं अपने को क्वेश्चन में, जो भी अकाउंट जो अभी हम लोग डिस्काउंट है या उसका सबका हम लोग सब डिस्काउंट अलाउड अकाउंट, डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट, रेंट अकाउंट, कमीशन अकाउंट, बैंक अकाउंट, बैड बैड डेट्स अकाउंट, सेंडरी एक्सपेंस अकाउंट, जितने जर्नल में एंट्रीज किए हैं ना, जो भी अकाउंट ड्रॉइंग अकाउंट लिखा होगा ना उसमें, व्हाट इज द एंट्री व्हेन यू विड्रॉ कैश, ड्रॉइंग्स टू कैश, ड्रॉइंग्स में टू कैश, कैश में बाय ड्रॉइंग। अब वो काय के लिए यूज कर रहे हैं, उससे थोड़ी लेना देना है, वो बच्चे के फीस के लिए लेके जाएगा या घूमने के लिए लेके जा रहा है, वो उससे अपने को लेना देना नहीं, वो बिजनेस में से गया वो दिखा देंगे हम, गुड्स लेके गया तो ड्रॉइंग्स टू गुड्स लिख देंगे, कैश लेके गया तो ड्रॉइंग्स टू कैश लिख देंगे, गुड्स का तो गुड्स विड्रॉन पर्पस पूरा अकाउंट में भी हाँ, जो लिखा है जर्नल में वही लेजर में बनता है। क्लियर है पोस्टिंग? फिनिश दिशा One side I told you three. हाँ but three I told you ना one side. Balancing बाकी है three है. ठीक है. जो last वाला और है. देखो इधर. हो गया सबका ये? नहीं. Don't make more than three accounts on one side. क्यों क्यों क्या करेगा एक साइड बचा पहला समय मुंबई कर ले। Don't make more than three accounts. कभी भी एक साइड से दो बनाया तो चलेगा, तीन मत बना। क्यों? तीन से ज्यादा नहीं, तीन दो बनाओ चलेगा, इनसे ज्यादा मत करो। खिचड़ी खिचड़ी हो जाएगा, बैलेंसिंग बाकी है, समझ खत्म नहीं हुआ क्या? देखो इधर खत्म नहीं हुआ है लेजर, कभी भी पोस्टिंग करने के बाद ओके, whenever you do 1 month का पोस्टिंग, at the end of every month you do something which is called as balancing, something which is called as balancing of a ledger account, balance करना है। balance मतलब क्या? difference ढूंढने का, balance मतलब difference, you have to find out the difference of a ledger account, ठीक है? how to do that? देखो ध्यान से सब लोग बोर्ड पे, don't talk, don't write, just look at the board, okay? how to do the balancing? understand, every account का balancing remains same, process is same, okay? balance means difference, balance means difference, my three look at the board, stop writing, balance means difference, is this clear? how to get the difference? how do you calculate difference? I tell you, what is the difference between 10 and 4? how did you do that? 10 minus 4, right? 10 minus 4, right? the same thing you do in ledger, you just check which side is bigger, which side is bigger, so I can see cash over here, which side of cash is bigger? debit side. अगर देख के पता नहीं चल रहा है, rough में calculate कर लो pencil से और check कर लो, which side is bigger of cash? debit side. okay? so तीन चार line छोड़ने का, don't write. three four lines you have to leave after posting. then two parallel lines you have to draw. two three lines also are fine. okay? two lines are also fine. जो posting हुआ उसका दो line बाद, एक ऐसा और दो पैरेलल लाइन नीचे, एक सिंगल लाइन और दो पैरेलल लाइन, ये सेम लाइन पे आना चाहिए दोनों जगह, लेफ्ट और राइट सेम लाइन पे, इसको बोलते हैं टोटल, इसको बोलते हैं टोटल। तो आई थिंक डेबिट वॉज बिगर,
वॉट इज द टोटल ऑफ डेबिट 17,000 वो बड़ा टोटल है उसको दोनों बाजू लिखना है 17,000 को दोनों बाजू लिखना है ऐसा मत करना इधर 17 और इधर 11 दैट इज रॉन्ग टोटल मस्ट बी सेम ओके टोटल मस्ट बी सेम विच साइड इज बिगर डेबिट 17,000 वॉज बिगर डेबिट वॉज बिगर राइट तो जो बिगर साइड का टोटल है दोनों साइड पे लिख देने का अगर क्रेडिट बड़ा होता तो मैं क्रेडिट का दोनों बाजू लिख देता फर्क नहीं पड़ता विच एवर साइड इज बिगर दैट टोटल यू राइट इट एट बोथ द प्लेस इज दिस क्लियर देन बड़ा वाला साइड में से छोटा वाला साइड को माइनस करने का तो 17 - 11 इज 6,000 दैट इज द डिफरेंस दैट इज द बैलेंस इधर आ रहा है ना डिफरेंस इधर लिखने का 6,000 इधर लिखने का 6,000 और क्या लिखने का इधर ये क्रेडिट साइड पे तो बाय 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 लिखा है ना मैंने तो इधर भी बाय लिखने का बाय बैलेंस C/D का मतलब होता है कैरेट डाउन C/D का मतलब होता है कैरेट डाउन CF भी लिख सकते हो कैरिड फॉरवर्ड या C/D विच इज कैरिड डाउन ओके कितना कैरी डाउन है बैलेंस 6,000 डेट क्या लिखनी है एवरी मंथ के एंड पे यू बैलेंस एवरी मंथ के एंड पे यू बैलेंस तो इसकी डेट होगी 31/1/2010 जैन में 31 डेज होता है ये समझा उसके बाद पहला मैंने यहां पे कैसे ढूंढा देख लू आई डिड द टोटल विच साइड वॉज बिगर डेबिट सो आई रोट डेबिट का टोटल एट बोथ द प्लेसेस टोटल मस्ट बी सेम ऑन द सेम लाइन सेम अमाउंट देन फिर बड़ा वाला साइड में से छोटा वाला साइड माइनस किया तो 17 - 11 आई गॉट 6 इधर आ रहा है ये साइड आ रहा है क्रेडिट साइड तो मैं क्या लिखेगा बाय बैलेंस सीड अगर ये साइड आता ना क्रेडिट बड़ा और डेबिट छोटा तो आई वुड हैव रिटन टू बैलेंस सीड बाय बैलेंस सीडी की जगह यहां पे हो जाता टू बैलेंस बाय का खाली टू इज दिस क्लियर अभी ये 6,000 बचा हुआ है दिस इज द बैलेंस डिफरेंस ऑफ कैश ओके नाउ नेक्स्ट मंथ का बिगिनिंग बता देने का क्लोजिंग बैलेंस ऑफ प्रीवियस मंथ बिकम्स ओपनिंग बैलेंस ऑफ नेक्स्ट मंथ तो क्लोजिंग ऑफ जनवरी विल बिकम ओपनिंग ऑफ फेब्रुवरी तो ये बाय बैलेंस सीडी ऑफ जनवरी दिख रहा है यहां पे दिस विल बिकम ऑन द ऑपोजिट साइड टू बैलेंस बीडी बाय का हो गया टू बैलेंस का बैलेंस ही है सीडी का क्या हो गया बीडी देखो 6,000 सेम अमाउंट है डेट रहेगी 1/2/10 1 February 2010 टोटल के नीचे ऊपर नहीं टोटल के ऊपर क्लोजिंग होता है टोटल के नीचे ओपनिंग टोटल मतलब जनवरी खत्म हो गए टोटल मतलब जान का महीना खत्म अभी फेब्रुवरी यहां से स्टार्ट हो रहा है ठीक है और ये बाय बैलेंस सीडी इट विल बिकम टू बैलेंस बीडी ऑपोजिट साइड पे ही जाएगा हर बार और अगर टू बैलेंस सीडी है ना तो इट विल बिकम बाय बैलेंस बीडी ये बैलेंस क्लोजिंग बोलते हैं इसको दिस इज कॉल्ड एज क्लोजिंग बैलेंस दिस इज कॉल्ड एज सीडी मतलब क्लोजिंग क्लोजिंग मतलब लास्ट डेट एंड बीडी स्टैंड्स फॉर बिगिनिंग ब्रॉड डाउन शॉर्टकट याद कर सकते हो सी फॉर क्लोजिंग बी फॉर बिगिनिंग तो क्लोजिंग इज डन ऑन द लास्ट डेट ऑफ द मंथ एंड यू ब्रिंग डाउन दैट बैलेंस ऑन द फर्स्ट डेट ऑफ द नेक्स्ट मंथ एंड इट बिकम्स टू बैलेंस बी अगर बाय बैलेंस सीडी है तो टू बैलेंस बीडी अगर टू बैलेंस सीडी है तो इट बिकम बाय बैलेंस बीडी बट ऑपोजिट साइड पे ही जाएगा सेम साइड पे नहीं आएगा क्यों होता है कैसे होता है वो समझाता हूं पहले सीख लो करना कैसे वॉट टू डू How to do you understand? Why to do? I'll explain that. Is this clear? Second account देखो purchases. We how to balance this? Same thing. Which side is bigger? Debit side है. यहाँ पे तो zero है. Debit is bigger. तो debit का total दोनों बाजू लिख दो. देखो debit बड़ा है 6 + 4 = 10 है. Right? Debit is bigger. Correct? Please don't write. Look at the board. 10,000 is your total, right? कुछ भी है क्या यहाँ पे इट इज nil. तो 10,000 माइनस जीरो इज 10,000. सो द डिफरेंस इज ओवर हियर ओनली 10,000. What is the balance? What is the difference?
10,000 ये क्रेडिट साइड पे आ रहा है तो क्या लिखना है बाय बैलेंस सीडी बाय बैलेंस सीडी डेट क्या होगी इसकी 31/1/10 लास्ट डेट पे बैलेंस क्या क्लोजिंग बैलेंस क्लोजिंग इज डन ऑन द लास्ट डेट ऑफ द मंथ ये बाय बैलेंस सीडी नेक्स्ट मंथ में हो जाएगा टू बैलेंस बीडी कितना 10,000 टोटल के नीचे और डेट होगी 1/2/2010 कैन यू सी दिस सिमिलरली विशाल को देखो विशाल अकाउंट में विच साइड इज बिगर ये आई थिंक 3+5 8 हो रहा है और ये 7+4 11 हो रहा है क्रेडिट बढ़ा है पक्का बढ़ा है थोड़ा भी डाउट है लिख के चेक कर ठीक है क्रेडिट इज बिगर ठीक है ये दो लाइन छोड़ के लिखना है और सेम लाइन पे लिखना है टोटल मुझे बताओ क्या लिखूंगा यहाँ 8 या 11 11,000 आई राइट योर 11,000 अग्री सेम लाइन पे आना चाहिए ये टोटल विल बी ऑन द सेम लाइन 11,000 ओके नाउ टेंशन महेश 11-8 3,000 Now on which side I am getting this? Right. On debit side I am getting this difference. Yes or no? ये साइड आ रहा है ना इधर लिखने का 3,000 देखो बैलेंस लिखने के बाद है ना दोनों साइड का टोटल सेम हो जाएगा ये भी एक तरीका है चेक करने का वंस यू हैव रिटन द बैलेंस दिस टोटल इज ऑल्सो 11 दिस टोटल इज ऑल्सो 11 दिस इज ऑल्सो 10 दिस इज ऑल्सो 17 दिस इज ऑल्सो 17 तो जिधर गैप है वो गैप को फिलअप कर रहे हैं दैट गैप इज बैलेंस सिंपल जिधर गैप है ना वो गैप इज बैलेंस आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस नाउ This 3,000, that's your closing balance over here, or opening? Is this closing or opening? This is closing, right? So what date will you write for this? 31st January 2010. What am I supposed to write here? Balance. क्योंकि debit में है, balance CD या BD? CD. CD because it's closing. What about the opening balance of this? In the next month, yeah. In the next month, two balance CD will become what? Buy balance CD. CD for closing, BD for opening. Buy balance CD becomes two balance BD. Two balance CD of the previous month will become buy balance BD. Kitna hai ye? 3,000. What will be the date of this balance? First February 2010. Comfortable? Sales which side is greater? Credit ही बढ़ा है, debit में तो कुछ था ही नहीं, खाली पड़ा था. दो तीन line छोड़ देना. Total rupees I think is 13,000. इधर भी 13. 13 was the bigger side. I wrote the total. Total will be same on the same line. Don't do two different totals. That is simply wrong. अच्छा सीधा जीरो टोटल्स पूरा सेम रहेगा जो साइड बड़ा है उसका टोटल दोनों बाजू लिखना है सिंपल अभी 13-0 क्या है 13,000 तो यहां पे आ गया डिफरेंस कितने का है 13,000 हुआ डिफरेंस करेक्ट और नो व्हाट विल यू राइट सिंस इट इज अपीयरिंग ऑन द डेबिट साइड टू बैलेंस सीडी या बीडी सीडी डेट क्या होगी इसकी 31/1/10 लास्ट डेट ऑफ द मंथ लास्ट डेट को क्लोज किया इसको बैलेंस ढूंढा डिफरेंस ढूंढा अभी ये 13,000 यहाँ का टू बैलेंस सीडी है तो नेक्स्ट मंथ में कौन से साइड पे जाएगा क्रेडिट साइड और क्या लिखोगे इधर बाय बैलेंस बीडी या सीडी बीडी बिकॉज दैट्स ओपनिंग बैलेंस आर यू अंडरस्टैंडिंग कितना लिखोगे 13,000 रुपीज करेक्ट टोटल के ऊपर या टोटल के नीचे नीचे टोटल तक जान खत्म टोटल के बाद फिर शुरू टोटल तक जनवरी खत्म टोटल के बाद फरवरी शुरू दिस इज ऑन 1/2/2010 फर्स्ट डेट ऑफ द नेक्स्ट कंफर्टेबल नाउ नेक्स्ट मंथ की पोस्टिंग होगी नेक्स्ट मंथ के ट्रांजैक्शन की पोस्टिंग करते हो ना जैसे यहाँ पे 2/2 एंट्री फिर वापस फरवरी का बैलेंस होगा
फेब का क्लोजिंग बिकम्स मार्च का ओपनिंग, फिर वापस मार्च की एंट्रीज, फिर मार्च का क्लोजिंग विल बिकम्स अप्रैल का ओपनिंग एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ। 12 महीने तक बैलेंस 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 शुरू रहता ही है, 12 महीने तक ये चालू रहेगा। 12 महीने के एंड में क्या करना है मैं बताऊंगा, ये कर लो सर। अगर ये डेबिट और क्रेडिट इक्वल हुआ तो नो बैलेंस, टोटल करो छोड़ दो। गुड क्वेश्चन, सी आस्क जस्ट नाउ, व्हाट इफ डेबिट इज इक्वल टू क्रेडिट, दोनों साइड सेम है तो कुछ डिफरेंस है, डिफरेंस है ही नहीं तो टोटल सेम ही है वैसे भी, तो खाली टोटल करो छोड़ दो, टोटल करो छोड़ दो, बैलेंस वैलेंस लिखने की जरूरत नहीं है। ऐसा हो सकता है टोटल सेम आ सकता है, वो नील बैलेंस लिखने की जरूरत है कुछ नहीं। नहीं नहीं नहीं, एरो अंडरलाइन सर्कल सब तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग के लिए, वो सब करते मत बैठो। एरो अंडरस्टैंडिंग अंडरस्टैंडिंग ये सर्कल वर्कल ये सब करने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा हाईलाइटिंग के लिए तुम्हें पता चले कि कैसे ढूंढा क्या किया ऑपोजिट साइड पे लिया इसलिए। चलो कॉपी कर, ध्यान से करना, टोटल के ऊपर क्लोजिंग बैलेंस, टोटल के नीचे ओपनिंग बैलेंस, सब पेन से ही करना है, एरो एरो मत बनाना खाली। ध्यान से करो कॉपी, क्या ओपनिंग बैलेंस नहीं, टू बैलेंस जो लिखा है वैसे ही लिखना, अपना इंग्लिश यूज मत करो, दिस इज अकाउंट्स ना, थियरी नहीं है, थियरी में यू कैन राइट ओन वर्ड्स, इधर जो है वो ही। सॉरी, वन टू लाइन्स आर ऑल्सो इन, एक लाइन मिनिमम छोड़ो क्योंकि ये लिखना है ना बैलेंस, इसके लिए दो लाइन छोड़ोगे तीन लाइन छोड़ोगे तो भी चलेगा, एटलीस्ट वन लाइन यू लिख, एटलीस्ट वन टू थ्री आर फाइव टोटल और इसके बीच में एटलीस्ट वन लाइन, ये ऐसा ही है इसमें नहीं, नहीं। हम लोग को चेंज करवा दिया जीएसटी उसमें ही ऐड करना है टोटल, वो क्रेडिट में नहीं करना था ना, अभी बोलते कि अभी करना है सर, रूल चेंज हमारे क्लास में किया वैसे ही ना। क्या हर साल थोड़ा थोड़ा कॉलेज है ना तो